बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज की रेसिपी है चिकन फ्राइड राइस। चिकन फ्राइड राइस बनाने के लिए जो ज़्यादा कार है उसमें सबसे पहले 1.5 कप चावल के लिए इनको बॉईल कर लिया है। इनको बॉईल करने के लिए 1 टीस्पून नमक, हाफ टी स्पून चाइनीज़ नमक और 1 टेबलस्पून सिरका डाल के सफ़ेद सिरका डाल के इनको बॉईल कर लिया है। ये सब्जियां हैं 1 कप फाइन चॉप्ड है। इसमें सब्ज़ प्याज है, गाजर है, बंद गोभी है और शिमला मिर्च है। ये 125 ग्राम चिकन है, बोनलेस ब्रेस्ट चिकन लिया जिसको चॉप कर लिया है। ये सॉसेज हैं, इसमें हॉट सॉस है 1 टेबलस्पून, सोया सॉस है 1 टेबलस्पून, सफ़ेद सिरका है 1 टेबलस्पून। आधा अंडा लिया जिसमें 1 पिंच लाइम कलर डाला, फूड कलर, और उसको अच्छी तरह से बीट कर लिया है। ये हाफ टी स्पून नमक है, हाफ टी स्पून चाइनीज़ नमक है, हाफ टी स्पून काली मिर्च का पाउडर है। 4 टेबलस्पून चाहिए ऑयल के। अब स्टार्ट करते हैं इसको बनाना। सबसे पहले पैन में 4 टेबलस्पून ऑयल डाल देंगे। सबसे पहले चिकन ऐड कर देंगे और इसको चिकन को 4-5 मिनट अच्छी तरह से इस ऑयल में फ्राई कर लेंगे। चिकन अच्छी तरह से फ्राई हो गया, इसको एक साइड पे कर देते हैं पैन में। और अंडा डालते हैं इसमें और साथ ही अंडे को अच्छी तरह से क्रम्बल कर दें। ये सॉसेज ऐड कर दी इसमें, साथ ही ये सीजनिंग। 2-3 मिनट अच्छी तरह से कुक करने के बाद इसमें ये सारी वेजिटेबल्स ऐड कर देंगे और इनको भी हल्का सा सौते कर लेंगे। वेजिटेबल्स को बस हल्का सा सौते करेंगे ताकि उनका क्रंच मेंटेन रहे। और इसके अंदर ये चावल ऐड कर देंगे और अब ये चावल अच्छी तरह से इसके अंदर मिक्स कर देंगे। चिकन वेजिटेबल राइस रेडी हो गए। अब इनको अपनी सर्विंग प्लेट में शिफ्ट कर लेते हैं। चिकन फ्राइड राइस को सर्विंग प्लेट में शिफ्ट कर लिया है। अब ये रेडी टू सर्व है।